देखिए ये ट्रेन की मैं बात करता हूँ। ट्रेन एक ऐसा चैप्टर है जहाँ से किसी भी एग्जाम में बहुत तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बहुत तरह के क्वेश्चंस भी होते हैं। कल एसआई के एग्जाम में भी क्वेश्चंस आया था, रेलवे में भी आएगा, बिहार पुलिस में भी 10 क्वेश्चंस पूछते हैं। इसको देखते हुए मैं एक वीडियो ये बना रहा हूँ आपका ट्रेन का। बस एक पॉइंट इसमें केवल जानना है, सिर्फ एक सूत्र है और बना लेंगे, कुछ करना नहीं है। देखिए ट्रेन में क्या होता है, बस एक सूत्र आपको पता है कि चाल बराबर, आप जानते हैं कि चाल बराबर होता है दूरी बटा में समय। बोला नहीं, चाल बराबर होता है दूरी बटा में समय। अगर कहीं मैं समय का मान निकालूं तो समय बराबर हो जाएगा दूरी बटा में चाल। अगर हम दूरी का मान निकालूं तो चाल गुणे समय। एक चीज और आता है, किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलना है और मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर में बदलना। इसी झंझट में हम लोग फंसे रहते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं। तो हमें इस क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है, इस झंझट में हमें नहीं पढ़ना है और हमें इस क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है। मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए 18/5 से गुणा करते हैं। जैसे देखिए अगर आपको आ जाए कि 20 मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदले, कुछ करना नहीं, ऐसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जो मैं बता रहा हूं ना, ऐसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में। छोड़ना नहीं है, छोड़ने की बातें नहीं करना है। ट्रेन एक ऐसा चैप्टर है, जो भी है बहुत अच्छा चैप्टर है यार, बहुत इजी चैप्टर है, कोई है ही नहीं, कुछ है ही नहीं है। यहाँ पे देखिए 20 को किससे गुणा करेंगे, 18/5 से, 5 का 20, 8 चौक 72 किलोमीटर प्रति घंटा। क्या हो गया, 72 किलोमीटर प्रति घंटा। अब एक पॉइंट और होता है, ये पहला पॉइंट हुआ। दूसरा पॉइंट, किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए ये भी गुणा करेंगे, इसके अपोजिट, जस्ट इसके क्या अपोजिट, जस्ट इसके अपोजिट। ये 18/5 है, क्या हो जाएगा 5/18 से गुणा करते हैं। अब देखिए गुना करते हैं। अब हम इसको गुना करेंगे, जैसे यहीं पे है 72 किलोमीटर को मीटर प्रति सेकंड में बदले, तो 72 किलोमीटर को बदले तो 72 यानी 72 इंटू कितना हो जाएगा 5 क्या हो जाएगा 18 चौक 72 यानी क्या आएगा 20 मीटर प्रति सेकंड। कहने का मतलब इसको बदल सकते हैं, लेकिन हमें ऐसा झंझट नहीं लेना है, बार बार बदलने की कोई दिक्कत ही नहीं है। एक बात करते हैं, ये ठीक है, बात करते हैं हम ट्रेन में बात करते हैं, कुछ बेसिक चीज हुआ। अब थोड़ा सा और बात करते हैं। जब ट्रेन किसी पोल को पार करे, किसी खंभे को पार करे, किसी व्यक्ति को पार करे, जब ट्रेन किसी पोल को पार करे, किसी खंभे को पार करे या किसी व्यक्ति को पार करे, तो ट्रेन अपनी लंबाई को पार करती है। जो ट्रेन की लंबाई होता है वही ट्रेन की क्या होता है, दूरी होता है, वही क्या हो गया, दूरी हो गया। जब ट्रेन, पहला पॉइंट, जब ट्रेन किसी व्यक्ति को पार करे, जब ट्रेन किसी व्यक्ति को, पोल को या खंभे को पार करे, तो वह, फ्रेश दिख रहा है, वह अपनी, ठीक है नहीं है उसमें, वह अपनी लंबाई को पार करती है, लंबाई को
वो अपनी लंबाई को पार करती है। पहला पॉइंट ये हो गया, जब ट्रेन किसी व्यक्ति को पार करे, किसी पोल को पार करे, किसी सुरंग को पार करे, तो ट्रेन अपनी क्या करती है, लंबाई को पार करती है। जो ट्रेन की लंबाई होगा, लंबाई बराबर जो ट्रेन की लंबाई होगा वही उसकी दूरी होगा। लंबाई बराबर क्या हो जाएगा, जो ट्रेन की लंबाई होगा वही क्या हो जाएगा, वही उसका क्या हो जाएगा, दूरी हो जाएगा। ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, जब ट्रेन किसी पुल, प्लेटफॉर्म, सुरंग को पार करे, जब ट्रेन किसी पुल को पार करे, प्लेटफॉर्म को पार करे या सुरंग को पार करती है, तो दोनों की लंबाई को आपस में क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। यही क्या होगा, कुल दूरी होता है। क्या होता है, कुल दूरी होता है। यानी ट्रेन की लंबाई और प्लस पुल की लंबाई, चाहे ट्रेन की लंबाई प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई, चाहे ट्रेन की लंबाई प्लस सुरंग की लंबाई, कोई दिक्कत, ऐसे करके बना लेंगे। तीसरा पॉइंट देखिए, एक दिशा होता है और एक विपरीत दिशा होता है। एक दिशा विपरीत दिशा में अभी आप नहीं समझते हैं। जब दो ट्रेनें एक ही दिशा में जाए, कैसे जाए, एक ही दिशा में जाए। ये दो ट्रेनें हैं, ये दोनों एक ही दिशा में जाती है, एक ही दिशा में जा रही है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मान लीजिए आगे ये पीछे, तो कहीं ना कहीं जाके यहाँ पे ऐसे पार करेगी तो यहाँ पे ऐसे होगी, तो दोनों की दूरी को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। और जब एक ही दिशा में कोई आप भाग रहे हैं, हम आपको पीछे से खदेड़ रहे हैं, आपको पकड़ना है, तो आप कहीं ना कहीं जाके आपसे हम मिलेंगे। देखिए जब एक ही दिशा में जाए तो देखिए यहाँ पे दूरी कर लेते हैं और यहाँ पे चाल कर लेते हैं, चाहे यहाँ पे लंबाई कर लेते हैं। एक ही दिशा में जाएगी तो चाल बराबर माइनस होता है, क्या होता है, माइनस, और लंबाई को क्या कर देंगे, लंबाई जोड़ होता है। जब दो ट्रेनें एक ही दिशा में जाए, जब दो ट्रेनें एक ही दिशा में जाए तो लंबाई को ऐड करते हैं, क्या करते हैं, ऐड करते हैं। लेकिन चालों में क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं, चाल को क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं। जब दो ट्रेनें, ये दो ट्रेनें हैं, यहाँ पे एक ही दिशा, दो ट्रेन लिख देते हैं, दो ट्रेन, ये एक दिशा हो गई, विपरीत दिशा हो गई, ठीक है। जब विपरीत दिशा में जाए तो लंबाई को जोड़ते हैं, किसी भी स्थिति में लंबाई को जोड़ते हैं। एक दिशा में जाए तब और विपरीत दिशा में जाए तब लंबाई को हमेशा जोड़ेंगे, नहीं जोड़ने के कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। लेकिन जब एक दिशा में जाएंगे तो चाल को माइनस करते हैं, विपरीत में जाएंगे तो चाल को प्लस करते हैं, क्या करते हैं, प्लस। तो चाल को यहाँ पे क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। यानी विपरीत दिशा में जाएगी तो लंबाई भी जुटेगा और चाल भी जुटेगा। लेकिन जब एक दिशा में जाएगी लंबाई जुटेगा, चाल क्या होगा, घटेगा, क्या होगा, माइनस होगा। चलते हैं एक छोटा सा चीज, एक छोटा सा तथ्य, एक छोटा सा फॉर्मूला के माध्यम से पूरा ट्रेन का 80% से 90% क्वेश्चन आप बना लेंगे, छूटने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होगा। और ये भी झंझट नहीं रहेगा कि कब मीटर प्रति सेकंड को 5/18 से कब 18/5 से गुणा करें, कोई झंझट नहीं, सिंपल तरीका फॉर्मूला इसका देखते हैं, ठीक है ना। फॉर्मूला देखते हैं इसका, कुल दूरी, कुल दूरी बटा में समय, इस दूरी हमेशा मीटर में होगा, समय ये हमेशा सेकंड में रहेगा, गुणे 18/5 बराबर चाल किलोमीटर प्रति घंटा। इससे जब भी चाल आएगा, इससे जब भी क्वेश्चन में चाल आएगा वो किलोमीटर प्रति घंटा में आएगा, समझ गए ना। जब भी 40 से निकले किलोमीटर प्रति घंटा में निकलेगा, मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए बाकी आप समझ रहे हैं कि आप 5/18 से क्या कर लेंगे, पूरा कर लेंगे। चलते हैं मैं क्वेश्चन के पास, एकदम सिंपल एक क्वेश्चन के पास मैं चलता हूं, ठीक है। देखता हूं ये क्वेश्चन बनता कैसे है, कैसे बनाया जाता है, क्वेश्चन देखते हैं। डायरेक्ट कोई भी क्वेश्चन आप बना लेंगे। पहला क्वेश्चन की बात करते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर 1, ट्रेन की लंबाई 250 मीटर, समय 15 सेकेंड,
चाल पूछ रहा है किलोमीटर प्रति घंटा। आप जानते हैं कुछ करना नहीं है, आप क्या करते हैं जानते हैं, कुल दूरी बटा में समय बराबर 18 गुणे 5 बराबर 4 होता है। कुल दूरी एकदम सेम टू सेम ऐसा ही क्वेश्चन पूछा गया था आपका बीआरएसआई में। चलते हैं हम, कुल दूरी का कहने का मतलब यही दूरी हो गया, जो ट्रेन की लंबाई हो तो वही ट्रेन की दूरी होती है, मैंने आपको पहले बताया। तो कुल दूरी कितना है आपका 250। आप रखिएगा यहाँ पे सूत्र के अनुसार 200 क्या 50। समय क्या है 15, तो समय क्या रखेंगे 15 और गुणे क्या होगा 18/5। इसलिए मैं क्वेश्चन टोटल 80% में बनाऊंगा। 18/5 बराबर इधर जो आएगा चाल आएगा। देखिए कटाइए 5 5 25, 50 हो गया। 3 से कटाइए 3 5 15, 3 6 18 और 5 10 50, यानी हो गया 60 किलोमीटर प्रति घंटा। कोई डाउट? आगे चलते एक और क्वेश्चन चलते हैं हम। दूसरा क्वेश्चन एक और चलते हैं। ट्रेन की लंबाई दिया है, लंबाई दिया है आपका 300 मीटर और इस बार चाल दिया है 60 किलोमीटर प्रति घंटा। इस बार कह रहा है कि समय क्या होगा, समय बराबर खाली स्थान। वही करेंगे कुल दूरी बटा में समय गुणे 18/5। कुल दूरी बटा में समय गुणे 18 में क्या होगा 5। तो अब देखिए यहाँ पे कितना है 300 है, बटा में क्या रखेंगे नहीं पता है, समय नहीं पता है, समय होता है ना कुल दूरी बटा में समय होता है, तो समय नहीं पता है तो x मान ले गुणे 18/5। चाल कितनी है 60। देखिए बराबर में इसी से कटता है 6 5 30, 6 5 30, 300 हो गया और 5 से 5 क्या हो गया भाई 5 हो गया। तो ये 5 से 5 क्या हो गया खत्म। ठीक है, यानी कौन सेकेंड आ गया x बराबर 18 सेकेंड आ गया। आप बना सकते हैं, कोई भी क्वेश्चंस बना सकते हैं, ठीक है ना, कोई डाउट? आगे चलते हैं, एक और चीज देखते हैं। पूरा ट्रेन इस पे कंप्लीट हो जाएगा। आगे चलते हैं, थोड़ा सा हम और चलते हैं, अब कुछ प्लेटफार्म को पार करवाते हैं। देखिए एक और क्वेश्चन हम प्लेटफार्म को पार करवाते हैं हम। यहां तक डाउट है किसी को? चलते हैं, प्लेटफार्म को पार करवाते हैं। और देखिए कह रहा है कि एक 150 मीटर लंबी एक ट्रेन, देखिए ट्रेन की लंबाई यहां पे दिया है, ट्रेन की लंबाई आपका दिया है, दिख रहा है ना सही 150 और प्लेटफॉर्म PLATFOR प्लेटफॉर्म दिया है 450 मीटर। प्लेटफॉर्म कितना दिया है 450 मीटर और कुछ दिया होगा इसका 20 सेकेंड में पार करती, समय दिया है टाइम 20 सेकेंड और कह रहा है कि आपको चाल बताना है, चाल बराबर वाट। यार करना क्या है, एकदम सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल तरीका है। आप जानते हैं कुल दूरी का मतलब दोनों को क्या करेंगे जोड़ देंगे ना, तो जोड़िए ये 150 और 450 कितना हो जाएगा 600 ना, कितना हो जाएगा 600। कुल दूरी आप लिखिए 150 प्लस 450, समय दिया है 20 गुणे 18/5, चाल निकालना है, ऊपर हो जाएगा 600 बटा में 20 गुणे 18/5। अब यहां से कटाएंगे, द्वितीय आई 30 और 5 छक्का 30, 18 कितना होता है इठोल से, यानी कितना होगा 108 किलोमीटर प्रति घंटा। कोई डाउट है? कोई डाउट? ऐसे करके हम लोग क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चंस बन जाते हैं। अभी और मैं आपको बनवा रहा हूं क्वेश्चन, ठीक है। एगो 160 मीटर, देखिए फिर ऐसा ही क्वेश्चन है, सेम टू सेम। ट्रेन की लंबाई जो है 160 मीटर
सुरंग जो है 200 मीटर, इस बार चाल दिया है 54 किलोमीटर प्रति घंटे। इस बार समय पूछ रहा है, समय बराबर वाट। वही काम करेंगे ना, बदलेंगे नहीं, मैं बदलता नहीं हूं, एकदम नहीं बदलेगा। सूर्य पूरब से निकला है तो पूर्व से निकलेगा, ठीक है ना। इन्वर्सल ट्रूथ वाक्य कहते हैं, इसी तरह ये इन्वर्टर ट्रूथ है, डायरेक्ट बनाते हैं। आगे चलें, इसको देखिए 160 और 200 को जोड़िए, 160 प्लस 200, समय नहीं पता है, x कर देंगे और 18/5 बराबर क्या हो जाएगा 54। कोई दिक्कत है? चले, और देखिए दोनों को जोड़ लीजिएगा तो 360 बटा में x गुणे 18/5 बराबर 54 कट जाएगा। देखिए 18 से कटाएंगे 38 आई 54, फिर 3 से कटेगा 12 तिया 36 120, फिर 5 से कटेगा 24 5 120, यानी कितना सेकंड आ गया 24 सेकंड आ गया। किसी को डाउट है इसमें? यही तथ्य हुआ, यही चीजें हुआ, यही सब हुआ, ठीक है। तो अगर हम चाहेंगे क्वेश्चन को बनाना तो हम लोग बना सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। तो ये चीज़ है, देखेंगे तो वो चीज़, जो भी चीज़ें हैं, जो भी तथ्य है